हरे भरे जंगल में जहां पेड़ अपनी शाखाओं से नर्तकियों की तरह आपस में गुंथे हुए थे, वहां राजू नाम का एक मोर रहता था। उसके पंख हर रंग से चमकते थे, गहरे नीले से लेकर चमकीले हरे और सबसे चमकीले पीले रंग तक। लेकिन होली के त्योहार के दौरान राजू सच में जीवंत हो उठता था। उसके पंख रंगों के उत्सव के लिए एक कैनवास में बदल जाते थे। जैसे ही सूरज ढलने लगा, जंगल पर एक गर्म चमक बिखेरने लगी। राजू को अपने भीतर एक परिचित उत्साह महसूस हुआ। उसे पता था कि यह समय आ गया है। सुंदर कदमों के साथ वह जंगल के बीचों बीच समाशोधन की ओर बढ़ा, जहां गिरे हुए पत्तों का एक नरम कालीन उसका इंतजार कर रहा था। अन्य जानवर उसके चारों ओर इकट्ठा हो गए, उनकी आंखें प्रत्याशा से चमक रही थीं। अपने शानदार पूंछ के पंखों को फड़फड़ाते हुए राजू ने अपना नृत्य शुरू किया। प्रत्येक हरकत सुंदरता और लालित्य की एक सिम्फनी थी, क्योंकि वह जीवंत पाउडर के बादल के बीच घूमता था। रंग जीवंत हो उठे, उसके साथ पूर्ण सामंजस्य में घूमते और नृत्य करते हुए प्रतीत हुए। बंदर खुशी से चहकने लगे, हिरण लय में अपने खुरों से ताल मिलाने लगे और यहाँ तक कि आमतौर पर शांत रहने वाले हाथी भी राजू के नृत्य के संगीत पर झूमने लगे। जब राजू का नृत्य अपने चरम पर पहुंचा तो कुछ जादुई हुआ। उसकी सुंदरता और जुनून से प्रेरित होकर अन्य जानवर भी इसमें शामिल होने से खुद को रोक नहीं पाए। बंदरों ने मुट्ठी भर पाउडर वाले रंग हवा में उछाले, जिससे आसमान में रंगों की बौछार हुई। पक्षी ऊपर उड़ रहे थे, उनके पीछे जीवंत रंगों की पट्टियां लटक रही थीं। यहाँ तक कि जंगल के आमतौर पर शर्मीले जीव भी अपने छिपने के स्थानों से बाहर निकल आए। उनके फर और पंख लाल, नीले और पीले रंग की धारियों से सजे हुए थे। पेड़ों की छतरी के नीचे रंगों की एक बहुरूप दर्शक फैली हुई थी, जिसने जंगल को एक जीवंत कृति में बदल दिया। हवा हंसी और गीत से भर गई, क्योंकि जानवर एक साथ होली की खुशी मना रहे थे। उस पल में पुराने और नए दोस्तों से घिरे राजू को पता था कि होली की असली खूबसूरती सिर्फ रंगों में ही नहीं, बल्कि दोस्ती और एकता के बंधन में भी है, जिसका वे प्रतीक हैं। और जैसे ही सूरज की आखिरी किरणें क्षितिज के नीचे डूबी, जंगल को छाया में डालते हुए राजू का नृत्य समाप्त हो गया। लेकिन उस जादुई शाम की यादें हमेशा याद रहेंगी, जो प्यार, हंसी और जीवन के जश्न की शक्ति का प्रमाण है।